भाई जी आपका फोन आया है। कृपया करके अपना थोड़ा सा समय निकालकर मिस्टर भाई जी फोन उठा लीजिए अपना। कोई आपसे बहुत ही जरूरी बात करना चाहता है भाई जी। कृपया करके अपना फोन उठाने का कष्ट कीजिए आप। प्लीज भाई जी, आपके चाहने वाले आपको कब से कॉल कर रहे हैं। फोन उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा मिस्टर भाई जी। प्लीज।